जय हिंद दोस्तों। आपके घर में भी यदि बच्चा उसको सर्दी खांसी गले में जकड़न हो रहा है या फिर सॉर थ्रोट हो रहा है, उसको कौन सा सिरप दे सोच रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप लेके आए हैं जिसका नाम है टॉरस जूनियर। इसका उपयोग सर्दी खांसी जुकाम के इलाज में किया जाता है। इसके अलावा नाक बंद और छींक आना या फिर आंखों में पानी आना जो एलर्जी की वजह से हो जाता है, बंद नाक या छाती में जकड़न होता है, उसके उपयोग में किया जाता है। इसमें कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्सोमेथासोन 10 mg है, क्लोरोफेनामिन 2 mg है और फेनाइलफेनिन 5 mg है। ये टॉर कंपनी द्वारा बना जाता है और इस प्राइस की बात करें तो ये 82 रुपये में 60 ml मिल जाता है और ये आसानी से हर मेडिकल स्टोर में मिल जाता है। आशा करता हूँ आपको मेरी जानकारी अच्छा लगा होगा। यूं ही हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद।